ये पागल गाना सुनते सुनते आ रहा था। उसने सामने देखे बिना आगे ले लिया। सामने से एक बेचारा ट्रक वाला आ रहा था। इन दोनों का एक्सीडेंट देखने से पहले, बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। बेचारा ट्रक वाले का एक्सीडेंट हो गया।